हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल एसएससी नॉलेज। गाइस, मैं आप सबको आज अपडेट देने वाला हूं एसएससी सीएचएसएल 2018 का टाइपिंग टेस्ट का जो रिजल्ट है वो कब आएगा और इसका जो कोर्ट केस चल रहा था इसका भी अपडेट मैं देने वाला हूं। देखिए, मैं पहले दिन से आप सबको मैं बोलता आ रहा था कि कोर्ट केस से कोई लेना देना नहीं होगा, कोई रुकावट नहीं आएगा आपके सिलेक्शन प्रोसेस में, क्योंकि एसएससी कह लीजिए या स्टेट का पीएससी का जो एग्जामिनेशन होता है, जो सिलेक्शन प्रोसेस का एग्जामिनेशन होता है, ऐसा कोई एग्जामिनेशन नहीं है जहां पर कोर्ट केस वगैरह नहीं चलता है। अब कोर्ट केस का अगर मामला स्ट्रांग होता है, स्ट्रांग एविडेंस अगर आपके पास होता है, तभी आपका स्टे वगैरह लगता है। अदरवाइज कोई एक दो हेयरिंग में आपका कोर्ट केस खत्म हो जाता है। यहाँ पर एसएससी सीएचएसएल का मैं बारे में बात करूँगा, लेकिन उससे पहले एक एग्जाम्पल देता हूँ। एसएससी जेई 2018 का फाइनल रिजल्ट 11 जनवरी 2021 को ऑलरेडी डिक्लेयर हो चुका है, लेकिन इसके ऊपर अभी भी केस चल रहा है। लेकिन उन लोगों का देखिए, जिनका सिलेक्शन हुआ है उनका मेडिकल प्रोसेस जो है, उनका मेडिकल प्रोसेस चल रहा है, एडमिशन फॉर्म वगैरह चल रहा है, मतलब ज्वाइनिंग प्रोसेस उनका ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है अभी कुछ एक दो महीने में। तो उनका कोर्ट केस से कोई लेना देना नहीं है। अब कुछ केस ऐसा हो जाता है जिसके लिए एसएससी वैकेंसी रख देते हैं। जैसे एसएससी जेई में उन्होंने 5 वैकेंसी उन्होंने रख दिया है, 5-6 वैकेंसी उन्होंने रख दिया है। अगर मान लीजिए कोर्ट केस स्टूडेंट जीतते हैं तो उनको जो है वो वैकेंसी दिया जाएगा। अब आप लोग जो घबरा रहे थे कि आप लोगों का स्टे लग जाएगा, मुझे पता है बहुत सारे यूट्यूबर जो है, बहुत सारे चैनल है, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन आपको गुमराह करते हैं कि बोलते हैं कि हाँ भाई कोर्ट केस लग गया मतलब आपको स्टे लग जाएगा। मैं पहले दिन से इसीलिए मैं बोलते आ रहा था कि भाई कोर्ट केस का कोई एविडेंस होना चाहिए। यहाँ पर पहले तो मैं जो ग्रीवेंस जो डाला था तो उसके बारे में मैं बात करता हूँ। चलिए आपको दिखाता हूँ यहाँ पर उन्होंने क्या पूछा था। देखिए, ये जो है एसएससी डीओपीटी में यानी कि एसएससी में उन्होंने डाला था, उन्होंने रिक्वेस्ट किया था प्लीज़ कैंसिल एंड रिकंडक्ट एसएससी सीएचएसएल 2018 स्किल टेस्ट which was conducted on 26 नवंबर as there is many discrepancies at many centers। मतलब काफ़ी सारे सेंटर में क्या हुआ था, प्रॉपर कंडीशन ऑफ कीबोर्ड, फोर कंडीशन ऑफ कीबोर्ड नॉट वर्किंग, मतलब कीबोर्ड का जो कंडीशन था वो खराब था और कीबोर्ड ठीक से काम नहीं कर रहा था। इसी कारण से वो लोग का स्टूडेंट का मानना है कि एसएससी को एग्जाम जो है कैंसिल करना चाहिए और रिकंडक्ट करना चाहिए एसएससी सीएचएसएल 2018 का स्किल टेस्ट फिर से। अब देखिए जो डिपार्टमेंट के तरफ से क्या रिप्लाई आया है। देखिए, डियर कैंडिडेट, योर कंप्लेंट रिगार्डिंग इम्प्रॉपर वर्किंग ऑफ द कीबोर्ड वॉज इन्वेस्टिगेटेड, मतलब इन्वेस्टिगेशन किया गया है आपका कीबोर्ड के थ्रू, एंड इट वॉज फाउंड, ये देखा गया है दैट कीबोर्ड वॉज वर्किंग प्रॉपरली, मतलब कीबोर्ड प्रॉपरली वर्क कर रहा है। फर्दर यू आर गिवन 10 मिनट्स मॉक ड्रिल टू गेट योर सेल्फ acquainted with the keyboard and to raise non functioning of any particular key। मतलब आपका जो आपको पता होगा कि जब आपका मेन टेस्ट स्टार्ट हुआ था उससे पहले 10 मिनट का मॉक टेस्ट आपको दिया गया था, जो कि 2 मिनट का दिया जाता था हमारे टाइम। बहुत सारे स्टूडेंट को पता भी होगा कि मैं 2016-17 दोनों टाइम में कि आपका टाइपिंग वगैरह दे चुका हूं और 2016 में मैं सिलेक्टेड था पोस्टल असिस्टेंट में। तो जब हमारे टाइम था तब 2 मिनट का मॉक टेस्ट दिया जाता था, लेकिन इस बार जो है काफ़ी चेंजेस किया गया था। जैसे आपका ऑनलाइन मॉक टेस्ट हुआ, मतलब आपका स्क्रीन पे आपका टेस्ट हुआ, तो इसलिए आपको 10 मिनट टाइम दिया गया था। तो उसी 10 मिनट में अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ था, कीबोर्ड अगर काम नहीं कर रहा था, तो आपको वहाँ पर बताना चाहिए था, और अगर आप बताते हैं तो आपको कीबोर्ड चेंज करके दिया जाता जैसे अदर स्टूडेंट को दिया गया था। यही कहा गया है। और आपका ये भी कहा गया है, देखिए, फर्दर एग्जामिनेशन ऑफ अदर शिफ्ट्स वर कैरिड आउट विद द सेम कीबोर्ड, मतलब सेम कीबोर्ड से किया गया है, तो उन स्टूडेंट का प्रॉब्लम नहीं हुआ है, आपका कैसे प्रॉब्लम हो गया। क्वेश्चन तो यहाँ पर ही अराइज हो रहा है ना, मतलब आपका कैसे प्रॉब्लम हो गया। और अगर प्रॉब्लम हुआ भी था तो जो मॉक टेस्ट हुआ था उसी बीच आपको बोलना चाहिए था, जो आपका एग्जामिनर था, इन्वेस्टिगेटर जो था, उनको बोलना चाहिए था कि सर मेरा जो है कीबोर्ड ख़राब है, आप मुझे कीबोर्ड चेंज करके दीजिए। आप सबको याद होगा टाइपिंग टेस्ट से लगभग 4-5 दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था जहां पर मैंने बताया था कि क्या क्या चीज़ आपको करना चाहिए टाइपिंग टेस्ट के दौरान। और मैंने ये भी बताया था कि भाई अगर कीबोर्ड में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप जो है वहाँ पर जो भी एग्जामिनर होगा उससे अब बता देना कि मुझे मेरे कीबोर्ड चेंज करके दीजिए। वो लोग ज़रूर देंगे, क्योंकि वो लोग ये बात को समझते हैं।
अब कुछ स्टूडेंट का कहना है कि नहीं, उन्होंने तो चेंजेस वगैरह नहीं किया, उन्होंने जो है बोल दिया कि इसी कीबोर्ड से करना था। ऐसा नहीं होता है भाई। अगर एग्जामिनेशन में प्रॉब्लम होता है तो सभी स्टूडेंट के साथ होगा, 2-3 स्टूडेंट के साथ ऐसा नहीं होता है। तो इसीलिए अगर आप कीबोर्ड के लिए कोई रिपोर्ट मतलब आप बोलते हैं, उनको कोई कंप्लेंट वगैरह करते हैं तो वो लोग चेंज करके देते हैं। अब मैं एक पर्सनल एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैंने जब 2016 का जब टाइपिंग दिया था, मेरा कीबोर्ड सही था, लेकिन मेरा जो बैठने का चेयर था, जो कुर्सी था, वो कुर्सी ख़राब था। तो मैंने उनसे वो कहा कि मुझे कुर्सी चेंज करके दो, तो उन्होंने मेरा डेस्क ही चेंज कर दिया था। कि बोला चलो दूसरे डेस्क पे आप चले जाओ। 2 ऑप्शन रहता है, या तो आप चेंज करके देते हैं, नहीं तो वो लोग जो है आपका डेस्क जो होता है, जो सीटिंग जो पोजीशन होता है वो चेंज करके देते हैं। तो यही आपका प्रोसेस होता है। अब देखिए, काफ़ी स्टूडेंट को लग रहा है कि स्टे लगना चाहिए या कोर्ट केस जो है स्टूडेंट जीत जाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा है, बहुत स्टूडेंट ने इसमें जो है केस फाइल किया है। अब क्यों नहीं जीतेंगे वो लोग? देखिए भाई, प्रॉपर एविडेंस चाहिए तभी कोर्ट केस में जो है लड़ा जाता है, कोर्ट केस जो है विन किया जाता है, जीता जाता है। अब प्रॉपर एविडेंस कहाँ से लाएगा कि भाई कीबोर्ड खराब था, ये प्रूव कैसे करेंगे? ना तो उनके पास कोई प्रूफ है, ना ही उनके पास कोई आपका वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह है, तो कहाँ से वो लोग प्रूव कर पाएंगे? अब आप लोग बोलेंगे कि भाई जो है कुछ स्टूडेंट ने साइन वगैरह करा लिया है, जो एग्जामिनर है। भाई एग्जामिनर से जो है साइन करने से कुछ लेना देना नहीं है। अगर वहाँ पर प्रॉब्लम होता तो एग्जामिनर ही आपको सॉल्व कर देता। तो वहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, कोर्ट केस से कोई लेना देना नहीं, कोई स्टे वगैरह नहीं लगेगा। आप लोग, मेरे मानना है कि CGL का एग्जामिनेशन जो है आप लोग का मई मंथ में होने वाला है 2021 में, तो उसका प्रिपरेशन वगैरह स्टार्ट कर दीजिए। नहीं तो अप्रैल का जो CHSL है उसका भी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि इसमें अगर ज़्यादा सोचेंगे तो नुकसान आपका ही है, क्योंकि पढ़ाई में जो है, स्टडी में जो है आपको मन नहीं बैठेगा, आप डिस्ट्रैक्शन हो जाएंगे। और अगर आपका मार्क्स अच्छा है तो भाई रिलैक्स रहिए, आपका सिलेक्शन जरूर होगा। बस मेरे मानना है कि आपको CHSL 2020 को एग्जामिनेशन ना देके आपको CGL का देना चाहिए, क्योंकि एक ही एग्जाम बार बार देखे कोई फ़ायदा नहीं है। ऊपर से कंपटीशन भी बढ़ रहा है, क्योंकि एक ही कैंडिडेट जो है बार बार एग्जाम देते हैं और उनका मार्क्स भी बार बार जो है अच्छा खासा आता है। तो इसी हिसाब से, मेरे हिसाब से आपको CGL की ओर बढ़ना चाहिए। अब देखिए, केस जो है क्लोज कर दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। मतलब आपका इस केस से अब कोई लेना देना नहीं है, और इनका रीजनल जो जिसका नाम है, ऑफिसर का नेम वगैरह भी यहाँ पर दिया गया है। अब चलिए, ये तो गया कोर्ट केस की बारी। मतलब कोर्ट केस में मैं बार बार बोल रहा हूँ, फिर से बोल रहा हूँ, कोर्ट केस से कोई लेना देना नहीं है। अब कुछ स्टूडेंट मुझे बोल रहे थे कि भाई आप वीडियो क्यों नहीं बना रहे हो रिगार्डिंग आपका CHSL एग्जामिनेशन का रिजल्ट और आपका कोर्ट केस। देखिए, कोर्ट केस के लिए मैं इसीलिए नहीं बना रहा था क्योंकि मुझे पता है कि क्या फ्यूचर में क्या होने वाला है, कब कब क्या होगा। अब रिजल्ट का कुछ अता पता नहीं है, कुछ प्रूफ मेरे पास नहीं है, तो मैं क्यों वीडियो बनाऊं। मैं RTI डालता हूं, मैं सच में बोल रहा हूं, RTI डालता हूं, लेकिन उसका रिप्लाई आता नहीं है ठीक से। मतलब वो लोग बोलते हैं कि नो इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस, वेबसाइट चेक करते रहिए, ऐसे ही रिप्लाई आता है। तो इसके लिए वीडियो बना के कुछ फ़ायदा नहीं है। कुछ व्यू के लिए मैं स्टूडेंट को ऐसे ही गुमराह नहीं कर सकता हूँ कि भाई चलो RTI रिप्लाई आ चुका है, या आपका कोर्ट केस चल रहा है, क्या होगा, ऐसे करके कुछ फ़ायदा नहीं है। अगर आप सच में स्टूडेंट को हेल्प करना चाहते हो तो सही से इन्फॉर्मेशन दो, और मैं यही करता हूँ, शुरू से लेके अंत तक मैं करूँगा आपके साथ। मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि आप सबके साथ ज्वाइनिंग तक मैं आपको जो भी प्रॉब्लम आएगा मैं आपके साथ रहूँगा। इसीलिए मैंने एक टेलीग्राम ग्रुप भी बनाया है जो कि CHSL 18 के लिए ही है। तो क्यों आपको वहाँ पर मैं डिस्कस करता हूँ, जो कोर्ट केस के लिए जो भी पूछते हैं मैं बोलता हूँ कि भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है। काफ़ी स्टूडेंट का कॉल भी आता है, उससे भी मैं रोज बताता हूँ कि भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोर्ट केस से कोई आप लोगों का स्टे वगैरह नहीं लगेगा। तो इसीलिए मैं वीडियो नहीं बना रहा था क्योंकि मुझे पता था कि इसमें अगर वीडियो बनाऊंगा तो काफ़ी स्टूडेंट जो है टेंशन में आ जाएंगे। और देखिए, प्रॉपर एविडेंस मिलने के बाद ही मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ। अब चलिए, रिजल्ट कब आएगा आपका CHSL का, टाइपिंग का रिजल्ट कब आ सकता है, और आपका जो DV वगैरह कब होगा उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करता हूँ। हालांकि मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन आपको मैं पूरा सिनेरियो समझाऊंगा कि कैसे मैं सोच रहा हूँ। देखिए, मोस्ट प्रॉब्ली मेरे हिसाब से मार्च लास्ट वीक से लेके अप्रैल फर्स्ट वीक, इस बीच जो है आपका टाइपिंग का रिजल्ट आना चाहिए, अगर SSC टाइपिंग रिजल्ट देना चाहे तो। क्योंकि देखिए, CGL का जो 2018 का टाइपिंग हुआ था उनका रिजल्ट वगैरह नहीं आया था, डायरेक्टली उनको DV के लिए बुलाया गया था। तो आपके लिए हालांकि RTI रिप्लाई में उन्होंने बताया था कि आपका टाइपिंग का रिजल्ट आएगा, और मेरा भी मानना है टाइपिंग रिजल्ट आना चाहिए, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा है। लगभग जो है 30,000 प्लस स्टूडेंट है आपका टाइपिंग जिन्होंने अटेंड वगैरह किया था।
तो अब चलिए मेरे हिसाब से जैसे मैंने बोला, अब क्यों मैं सोच रहा हूँ कि इस बीच में आना चाहिए, क्योंकि देखिए आपको पता होगा जो कैलेंडर है रिजल्ट का, वहाँ पर लिखा है 30 जून 2021 तक आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा और इसी टाइम पे 100% आना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी बहुत डिले हो चुका है। अब डिले होने का कोई चांसेस वगैरह नहीं है। अब एसएससी का रिकॉर्ड अब देख लीजिए, अगर पुराना जो रिकॉर्ड है आप देखेंगे भाई, डीबी के लगभग 1.5 से 2 महीने बाद एसएससी जो है फाइनल रिजल्ट जारी करते हैं। अब पीछे आ जाइए 2 महीना, भाई जून से पीछे अगर 2 महीना आएंगे तो मई और अप्रैल, मतलब अप्रैल में उनको डीबी 110% करना पड़ेगा, तभी जो है ये पॉसिबल है कि 30 जून तक आपका रिजल्ट आएगा। तो यही मेरा मानना है कि अगर टाइपिंग का रिजल्ट जो है एसएससी देना चाहते हैं तो लास्ट वीक ऑफ मार्च देगा, उसके बाद मार्च से लेकर 1 अप्रैल तक, इस बीच में मतलब मान के चलिए कि 20 मार्च से लेके आपका अप्रैल 5 के आसपास जो है आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। अब उसके लगभग 10 से 15 दिन बाद आपका डीबी स्टार्ट हो जाएगा। तो मेरा मानना है कि मान लीजिए कि अगर मार्च लास्ट वीक में अगर रिजल्ट आता है तो मेरा मानना है अप्रैल 20 के आसपास जो है आपका डीबी स्टार्ट हो जाएगा और ये भी आपका 20 दिन तक चलेगा। तो भाई लगभग मई 15 या मई 10 तक जो है आप लोगों का डीबी जो है प्रोसेस में चलेगा और उसके बाद देखिए प्रॉपर 1.5 महीना टाइम इनको मिल रहा है एसएससी को फाइनल रिजल्ट जारी करने के लिए। तो यही सिनारियो है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि इस बीच में आपका रिजल्ट होगा, इस बीच में डीबी होगा। आप मेरे पास कोई एविडेंस नहीं है, मैं पहले में बोलना चाहूँगा, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है उसी हिसाब से मैं बोल रहा हूँ, बता रहा हूँ। अब आप सबको पता होगा कि मैं काफ़ी टाइम जो एक्सपेक्ट करता हूँ कभी कभी हो जाता है कि हाँ चलो उसी बीच में हो जाता है। तो इस बार भी उम्मीद करूँगा कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपका रिजल्ट जो है मार्च लास्ट वीक टू अप्रैल फर्स्ट वीक तक आ जाना चाहिए। तो चलिए आपको यही अपडेट देना था। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि एसएससी से रिलेटेड कोई भी अपडेट आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो चलिए तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।